बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुजीबुल हबीब और आप देख रहे हैं मुबीन हेल्थ टीवी। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो भी बहुत ही अहम टॉपिक के बारे में है और आपको इस टॉपिक में एक बहुत ही अहम मालूमात देनी है। यानी ये टॉपिक है हिचकी, जिसके बारे में हमारे जहन में बहुत ही गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। हिचकी के बारे में हमारे जहन में गलत फहमियाँ ये हैं कि हिचकी इस वजह से आती है कि हमारे सांस वाली नाली में कोई खाने का ज़र्रा चला गया है या पानी की कमी की वजह से आती है। और एक बहुत ही अहम कहावत मशहूर है कि अगर किसी को हिचकी लग जाए तो हम कहते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है। तो दोस्तों, ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसकी और ही वजूहात हैं जो इस वीडियो में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। तो दोस्तों, हिचकी आने की सबसे अहम वजह यह है कि सांस लेने के दौरान जब हम सांस को या हवा को अंदर ले जा रहे होते हैं तो सांस की नाली में एक गैर इरादी सिकुड़ाव पैदा हो जाता है जिसे ग्लोटस कहते हैं। और जब हमारी सांस की हवा यानी जो हवा हम अंदर लेकर जा रहे होते हैं वो इस तंग जो कि हमारी सांस की नाली जिसे ग्लोटस कहते हैं वो हमारी सांस की नाली को तंग कर देता है। और जब हमारी सांस वाली हवा इस ग्लोटस के दरमियान में से तंग जगह पर से गुजरती है तो उस गुजरने की वजह से जो आवाज़ पैदा होती है, एक मखसूस किस्म की आवाज़ होती है, उसे हिचकी कहते हैं। यानी जब वो हवा सांस से जो हमने अंदर हवा खींची है वो इस ग्लोटस के दरमियान में से गुजरती है जो कि हमारी सांस की नाली को तंग कर देता है, उस आवाज़ को हिचकी कहते हैं। वो आवाज़ गुजरने की वजह से हवा गुजरने की वजह से जो आवाज़ पैदा होती है उसे हम हिचकी कहते हैं। तो दोस्तों, हिचकी की एक बुनियादी वजह ये है, लेकिन हिचकी आने की और भी वजह हो सकती हैं, यानी ये किसी बीमारी की वजह से भी हो सकती है। दोस्तों, माहिरीन के मुताबिक हिचकी आने की और भी वजह हो सकती हैं, जिसमें एक वजह यह है कि हम खाना तेज़ी से खाते हैं या खाने को अच्छी तरह चबाते नहीं या खाने के बाद पानी पीने की वजह से भी हिचकी आ सकती है। तो दोस्तों, ये हिचकी आने की बुनियादी और अहम वजूहात हैं, यानी कि हम एहतियात से भी हिचकी से बच सकते हैं। दोस्तों, एक और अहम बात आपको बतानी है कि हिचकी अगर बहुत ज़्यादा देर तक रहे और काफ़ी देर के बाद भी ना हटे तो ये किसी बीमारी की वजह से भी हो सकती है। इसलिए फ़ौरन आप किसी मुस्तनद डॉक्टर से रब्ता करें और अपना मुकम्मल चेकअप करवाएं। तो दोस्तों, हज़रत लुक़मान हकीम का एक कौल मशहूर है कि उन्होंने कहा था कि खाने के बाद पानी पीने से बेहतर है कि हम जहर पी लें। यानी खाने के बाद हम जो पानी पीते हैं वो इस हिचकी और बहुत सी बीमारियों की वजूहात बनता है। इसलिए अपनी ज़िंदगी में एहतियात करें और अपनी ज़िंदगी को सेहतमंद तरीके से गुजारें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि आपको हिचकी को हटाने के लिए कोई मुफीद टोटके बता सकें या कोई ऐसा इलाज बता सकें कि जिसकी वजह से हिचकी हट जाए। लेकिन इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ इतना था कि हिचकी के बारे में जो हमारे जहन में गलत फहमियाँ पाई जाती हैं उन गलत फहमियों को ख़त्म कर सकें। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोशिश करें कि ये मालूमात अपने दूसरे दोस्तों तक पहुँचाएँ।